حضرات محترم انیس بنارسی صاحب پہلی بار یہاں تشریف لائے, آپ حضرات کے روبرو کلام پیش کر رہے تھے. غرور تفر پاؤ سحر ظلم توڑے گا, غرور تفر پاؤ سحر ظلم توڑے گا, تمام قوموں کو عشق حسین جوڑے گا, دل و دماغ میں گھر کر چکی حسینیت, یہ انقلاب نئی نسل کو جھنجھوڑے گا, یہ انقلاب نئی نسل کو جھنجھوڑے گا. یہ ہند ہے یہ کوئی کربلا نہیں ظالم, یہاں یزید کو زندہ نہ کوئی چھوڑے گا. آئیے حضرات, ماحول خوشگوار ہے مولائیوں میں ہو, محفل سجی ہوئی ہے شناسائیوں میں ہو, اور عباس نامدار کے شہدائیوں کے بیچ محسوس ہو رہا ہے سگے بھائیوں میں ہو, محسوس ہو رہا ہے سگے بھائیوں میں ہو. فخری میرٹھی کے ان مصروں کے سائے میں بڑی امید سے گزارش کر رہا ہوں محترم امید آزمی سے, کیا رکھنا منظور نظران ہے عقیدت پیش کریں مولانا امید آزمی صاحب کا استقبال نعرہ سلوات سے کی جن نعرہ سے. مطلب پیش کرتا ہوں حضرات, جتنے حضرات ہیں مطلع سے میرے ساتھ جڑ جائیے گا. فخری بھائی, میں مطلب پیش کر رہا ہوں اب سے لے کر پوری دنیا کی تاریخ شیعت اور 1400 سال پرانی تاریخ آپ کے پیش نگاہ ہے. نہایت معتبر اور محترم مجمع میرے سامنے ہے, بغیر کسی تمہید کے مطلب زیادہ رہیں گے کچھ شاعری پہنچانا چاہوں گا. زمانہ چاہتا تو ہے مگر ایسا نہیں ہوتا, زمانہ چاہتا تو ہے مگر ایسا نہیں ہوتا. اگر شاعری پہنچے تو مل کر بولیے گا, میں بھائی موجود ہیں, میں شاعری کرنے کا عادی ہوں. اگر شاعری واقعی پہنچے گی تو آپ حضرات مل کے بولیے گا جو واقعی شاعری سننا چاہتے ہیں. فخری بھائی مصرے دیکھیے گا, کل میں بہرحال جس وقت پڑھ رہا تھا شاید آپ نہیں تھے, میں مصرے پہنچا رہا ہوں. سر پہ اسلام کے زینب کی ردا باقی ہے, مطلع قطع بند, اور اس کے بعد مصرے کہ شام میں ثانی زہرا کی صدا باقی ہے, شام میں ثانی زہرا کی صدا باقی ہے, مٹ گیا قصر ستم فرش عزا باقی ہے. تھوڑا سا آپ آمادہ ہوں گے تو مصرے پہنچاؤں گا. مٹ گیا قصر ستم فرش عزا باقی ہے, تو معجزہ یہ بھی سرے فرش عزا باقی ہے, معجزہ یہ بھی سرے فرش عزا باقی ہے, ہم سلامت ہیں تو زہرا کی دعا باقی ہے. تھوڑا سا آمادہ, ہم سلامت ہیں تو زہرا کی دعا, میں شعر پیش کر رہا ہوں عزیز, و شعر سنیے گا کہ ہم سلامت ہیں تو زہرا, اور میں جو شعر پیش کر رہا ہوں یہ میری طرف سے اور میری پوری قوم کی طرف سے یہ شعر ہے, اور اگر آپ کے دل کی آواز ہو, واقعی دل کی آواز ہو, تو سارے مل کے ایک بار بول کے بتا دو کہ چونکہ پہلی بار میں آپ کے درمیان آیا ہوں, میں ہوں اعظم گڑھ کا, رہتا ممبئی میں ہوں, پہلی بار آپ کے درمیان میں ہوں, میں وہ ایک بار دیکھنا چاہتا ہوں سارے مل کے کیسے بولتے ہیں. میں شعر پیش کر رہا ہوں ظفر بھائی, شعر دیکھیے گا, خورشید بھائی شعر دیکھیے گا کہ کربلا ہم سلامت ہیں تو زہرا کی دعا باقی ہے, کربلا اپنی طرف کھینچ رہی ہے مجھ کو, کربلا اپنی طرف کھینچ رہی ہے مجھ کو, کربلا اپنی طرف کھینچ رہی ہے مجھ کو, میرے کانوں میں بھی حل مل کی صدا باقی, اپنی طرف بھائی کربلا اپنی طرف کھینچ رہی ہے مجھ کو, کربلا اپنی طرف کھینچ رہی ہے مجھ کو, کربلا اپنی طرف کھینچ رہی ہے مجھ کو, میرے کانوں میں بھی, اور یہ بھی شعر سنیے گا کہ میرے کانوں میں بھی حل مل کی صدا باقی ہے, میرے کانوں میں بھی, سارے مل کے بول چکے ہیں, یہ شعر بھی دیکھ لیجئے گا, میرے کانوں میں بھی حل مل کی صدا باقی ہے, ماتم چادر زینب کا یہی مطلب ہے, ماتم مشورہ سے
दुआ चाहूंगा। माता में चादर ज़ैनब का चचा दुआ दे दीजिएगा यहाँ पे। मात भाई दो मिनट रोक दो, पान बहुत ज्यादा जरूरी नहीं है, वो पानी होता तो आप पिलाते रहते, मैं कुछ नहीं कहता। क्या माता में चादर ज़ैनब का यही मतलब है? माता में चादर ज़ैनब का यही मतलब है। बेहया दौर में एहसास हया बाकी है। माता में चादर ज़ैनब का, मैं चाह रहा था शायरी पहुंचाऊं हजरत, अगर शायरी पहुंच रही हो तो बोलिएगा। माता में चादर ज़ैनब का यही मतलब है। माता में चादर ज़ैनब का यही मतलब है। माता में चादर भाई मिसाल देखिएगा, माता में चादर ज़ैनब का यही मतलब है। बेहया दौर में एहसास हया बाकी है। और हजरत एक बड़ा नाजुक सा ख्याल, नाजुक सा शेर, अलामती शेर, अगर अलामती शायरी पहुंच जाएगी, मैं अपने बुजुर्गान से दुआ चाहूंगा, स्टेज से मुझे दुआ मिल जाएगी, मेरा हौसला बढ़ेगा, मैं बिल्कुल नाजुक शेर इस कलाम का पहुंचा रहा हूं कि बेहया दौर में एहसास हया बाकी है। शामे आशूर का मंजर है बहुत गौर तलब, शामे आशूर का मंजर है बहुत गौर तलब। शाम भाई अलामती शेर पेश कर रहा हूं, चाहे जैसे सुन ले। शाम आशूर का मंजर है बहुत गौर तलब, रोशनी चुप है चिरागों में ज़िया बाकी है। शाम आशूर का मंजर है बहुत गौर तलब, शाम आशूर का मंजर है बहुत गौर तलब, रोशनी चुप है चिरागों में ज़िया बाकी, रोशनी चुप है चिरागों में ज़िया बाकी है। आज भी शान से उठता है अलम गाजी का, मेरे नौजवान भाइयों की नजर कर रहा हूं, आज भी शान से उठता है अलम गाजी का, इसका मतलब है जमाने में वफा बाकी है। आज भी शान से शान से उठता है अलम गाजी का, आज भी शान से उठता है अलम गाजी का, इसका मतलब है जमाने में वफा बाकी है। इसका मतलब, और सिलसिले का आखिरी शेर सुनिए, कि जज्बा हजरत मुख्तार यही कहता है। अल्लाह अकबर अजीजो, मुझे नहीं पता ये मिसरा दूसरा मिसरा कैसे पहुंचेगा। अजीजो जज्बाए हजरत मुख्तार यही कहता है। मेरे नौजवान मातमी भाइयों, बुजुर्गान से दुआ चाहूंगा कि जज्बाए हजरत मुख्तार, जज्बाए हजरत मुख्तार यही कहता है, दुश्मन मातम सरवर की सजा बाकी है। दुश्मन मातम सरवर की सजा बाकी है, दुश्मन मातम सरवर की सजा बाकी है। और एक मतलब और तीन चार शेर मुलाजा फरमा ले। अल्लाह को ख्याल है कितना हुसैन का, अल्लाह को ख्याल, जो मतलब सुनिएगा, उसके बाद सिर्फ चार शेर में सुनाना चाहता हूँ। जो शायरी सुनना है वाकई बहुत अच्छा सुनना है, थोड़ा सा हौसला बढ़ाइए कुछ शेर। अल्लाह को ख्याल है कितना हुसैन का, मैंने कतात नहीं पढ़े, सिर्फ मनकबत पढ़ रहा हूँ। अल्लाह को ख्याल है कितना हुसैन का, झूला झूला रहा है फरिश्ता हुसैन का। अल्लाह को ख्याल है कितना हुसैन का, झूला झूला रहा है फरिश्ता हुसैन का। कश्ती हुसैन की है किनारा हुसैन का, तूफान जुल्म में है सहारा हुसैन का। अब अजीजों मेरी जिंदगी का सरमाया हयात मैं अब आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। ये चार शेर मेरा सरमाया हयात है, चाहे जैसे सुनिए। सुनिएगा जाफरी साहब, एक सजदा रसूल है एक सजदा अली। मैंने कहा इत्मीनान से ये मिसरा सुन लीजिए। एक सजदाए रसूल है तारीख जिनके पेशे निगाह है, मस्जिद नबवी में रसूल का सजदा, ज़ेर खंजर अली का सजदा 19 रमजान का। ये दोनों सजदा जहन में रखें और तीसरा सजदा मुलाहजा फरमा लें। एक सजदाए रसूल है एक सजदाए अली, एक सजदाए रसूल है एक सजदाए अली, दोनों का इम्तिजाज है सजदा हुसैन का। एक सजदा रसूल है एक सजदा अली, दोनों का इंतजाज है सजदा हुसैन का। तो आए मुश्तरक नमाज, तेरा सजदा तवील आधा रसूल का है तो आधा हुसैन। आए मुश्तरक नमाज, तेरा सजदा तवील, सारे मिलके बोले, नारा लग रहा है, या अली हैदरी हैदरी। मैंने परसों एक जुमला कहा था,
ये हमारे शोरा इस बात के गवाह होंगे कि पहले ये होता था कि वाकई मजमा दोनों हाथ उठा के दाद दे देता था, अब जो है 50% देना नहीं चाहते, और जो 50% दाद देना चाहते हैं उनके हाथ में मोबाइल होता है, वो बेचारे खुद मजबूर होते हैं कि वो दाद कैसे दें। या हजरात जिनके हाथ में मोबाइल नहीं है, कम से कम वो इस सिलसिले का आखिरी शेर सुन लें कि ऐ मुश्तरक नमाज तेरा सजदा है तवील, आधा रसूल का है तो आधा हुसैन का, जो कुछ नबी का है वो यकीनन इन्हीं का है, जहरा का, मुर्तजा का, हसन का, हुसैन का, जो कुछ नबी का है वो यकीनन इन्हीं का है, जहरा का, मुर्तजा का, हसन का, हुसैन का, हर आन देखता रहा करबो बला करन, अब्बास के अमल में इरादा हुसैन का, अब्बास के अमल में इरादा हुसैन का। और हजरात मैं इस महफिल के लिए मैंने मनकबत लिखी है, मैं सिर्फ एक मतला और 5 शेर उस मनकबत की पहुंचा रहा हूं आखिर में, और पहली मरतबा ये मनकबत पढ़ रहा हूं, इससे पहले मैंने ये मनकबत अभी तक नहीं पढ़ी है, बिल्कुल पहली मरतबा इस महफिल के लिए। शोरा जानते हैं मेरा मिजाज ये है कि महफिल तरही हो गैर तरही हो नया कलाम मैं पेश करता हूँ, बिल्कुल नहीं मनकबत है, अगर आपने हौसला दिया तो मैं पूरे हिंदुस्तान पढ़ूंगा, पहली बार पढ़ रहा हूँ। अगर देखिएगा वो आयत आपके जहन में है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजई, ए नफ्स मुतमइन्ना के मालिक पलटा। मैंने वहां से मतला लिया है, अगर मतला हो गया हो तो मैं दुआ चाहूंगा। फखरी भाई देखिएगा कि आवाज दे के रोके हैं हमले हुसैन के, हाय जाने ग्रामी, आवाज दे के रोके हैं हमले हुसैन के, अल्लाह जानता था इरादे हुसैन के, आवाज दे के रोके हैं हमले हुसैन के, अल्लाह जानता था इरादे हुसैन के। मैं शोरा से दाद चाहूंगा हुसने मतला पर, ये नौहजात और कसीदे हुसैन के, ये नौहजात और कसीदे, जफर भाई देखिएगा, ये नौहजात और कसीदे हुसैन के, सच पूछिए तो सब है सहीफे हुसैन के। आपने हाथ उठा दिया, मेरे लिए सनद हो गई, सच पूछिए बस अजीजो, अब अगर नहीं है तो बस 3 शेर सुन लीजिए, सच पूछिए तो सब है सहीफे हुसैन के, अकबर का हो जमाल के असगर का हो कमाल। फखरी भाई मिश्रा में मैं दुआ चाहूंगा यहाँ पे, अकबर का हो जमाल के असगर का हो कमाल, अकबर का हो जमाल के असगर का हो कमाल, बेटे भी हैं हुसैन के जैसे हुसैन के, अकबर का हो कमाल के अकबर का हो जमाल के असगर का हो कमाल, बेटे भी हैं हुसैन के जैसे हुसैन के, तो तुम 2 कदम जुलूसे अज़ा में न चल सके। अगर ये मिसरा ना पहुंचा अजीजों तो मैंने शायद शायरी ना पहुंचाई, तुम 2 कदम, अगर मिसरा देखिएगा, तुम 2 कदम जुलूसे अज़ा में न चल सके, इस्लाम चल रहा है सहारे हुसैन के। तुम 2 कदम जुलूसे अज़ा में न चल सके, तुम 2 कदम जुलूसे अज़ा में न चल सके, तुम 2 कदम जुलूसे अज़ा में न चल सके, तुम 2 कदम जुलूसे अज़ा में न चल सके, इस्लाम चल रहा है सहारे हुसैन के, लब्बैक या हुसैन के नारों से पूछिए, बस ये शेर और आखिरी शेर, लब्बैक या हुसैन के नारों से पूछिए, लब्बैक या हुसैन के नारों से पूछिए, किस किस जगह बसे हैं कबीले हुसैन के, लब्बैक या हुसैन के नारे से पूछिए, किस किस जगह बसे हैं कबीले हुसैन के। आखिरी शेर मैं अपनी जगह ले लूंगा, अगर बात पहुंच जाए मैं शोरा से खुश हूं। सलवात पढ़ने में जिनको शुक्रिया भाई, अकबर का हो जमाल के असगर का हो कमाल, अकबर का हो जमाल के असगर का हो कमाल, बेटे भी हैं हुसैन के जैसे हुसैन के, अकबर का हो कमाल के। भाई देखिए, अगर फखरी भाई ने कहा ये 2-3 शेर फिर से पढ़ दीजिए, इसका मतलब कुछ है, आपको बहरहाल थोड़ा सा समाधान होना है। अकबर का हो कमाल जमाल के असगर का हो कमाल, बेटे भी हैं हुसैन के जैसे हुसैन के,
तुम दो कदम जुलूस से अज़ा में न चल सके। इस्लाम चल रहा है सहारे हुसैन के, लब्बैक या हुसैन के नारों से पूछिए, किस किस जगह बसे हैं कबीले हुसैन के। दुनिया समझ रही है जिसे सिर्फ अश्के गम, चचा मिश्रा देखिएगा, दुनिया समझ रही है जिसे सिर्फ अश्के गम, आंखों से बह रहे हैं नगीने हुसैन। अजीजों जिस शेर के लिए मैंने पूरी मनकबत कही है, मैं वो शेर सुना के अपनी जगह बैठ जाऊंगा। फतरी भाई मिश्रा देखिएगा और जफर भाई देखिएगा साहब, नहरे रमा बरसती घटाएं सबीले आब, बम जा रहा हूं, नहरे रमा, यहां मिश्रा समझ में आए यहां दुआ दीजिएगा, यहां न समझ में आए घर पे समझ में आए वहां दुआ दीजिएगा, बम मिश्रा लेते जाइएगा। नहरे रमा भाई, बरसती घटाएं सबीले आग, कितने करम गिनाऊं मैं प्यासे हुसैन के। नहरे रवां बरसती घटाएं सबीले आग, कितने करम गिनाऊं मैं प्यासे हुसैन के। हजरत मैंने ख़त्म कर दिया था, ये हमारे छोटे भाई हुसैनी चार मिसरे की इन्होंने फरमाइश की है, मैं वो चार मिसरे पढ़ के बात को ख़त्म कर दूंगा। सलवात पढ़े मिलजुल के मोहम्मद वाले मोहम्मद को, बड़े मशहूर ये चार मिसरे हैं, शायद नाजिम के हवाले से पहुँचे हों, लेकिन सुन लीजिए कि ये शान और ये शौकत हुसैन देते हैं, ये शान और ये शौकत हुसैन देते हैं, हमारे घर में भी बरकत। भाई अगर ये सच्ची बात थी तो बोल देते, हमारे घर के शान और ये शौकत हुसैन देते हैं, हमारे घर में भी बरकत हुसैन देते हैं। अज़ा के नाम पे दो माह खर्च करते हैं तो साल भर हमें दौलत हुसैन देते हैं।